तो गैस मैं जा रहा हूँ कशिश को लेने, लेकिन मैं आपको आज का आफ्टर मैथ दिखाता हूँ। स्नो स्टॉर्म के बाद आज क्या हाल है बाहर यहाँ पे। ये जस्ट रूम से बाहर निकलते ही कितनी बर्फ़ गिरी हुई है। और ये एक बार मैं साफ़ कर चुका हूँ सारा, लेकिन आज इतना तगड़ा स्नो स्टॉर्म था कि ये सारा फिर से भर चुका है। और वो आपको दिख रहा होगा, वो जो लाइट दिख रही है सामने, वो स्नो साफ़ कर रहे हैं रोड्स पे यहाँ पे। तो ये आज का स्नो की कहानी है। और मैं भी थोड़ी सी शबलिंग कर देता हूँ ताकि थोड़ा सा साफ़ हो जाए। ये देखिए कितनी ही स्नो है। और मैं ऐसे सेड कि एक बार मैं ये साफ़ कर चुका हूँ सारा। तो मैं ये कर लेता हूँ, कशिश के लिए मैं जाता हूँ।